दोस्तों क्या होगा जब एक ट्रक और एक जेसीबी के बीच पावर को लेकर टक्कर हो, तो दोनों में से आखिर कौन जीतेगा? तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो इन दोनों गाड़ियों को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया गया और जब दोनों गाड़ियों ने अपनी अपनी पावर लगाई तो नजारा देखने लायक था। जैसे कि मानो ये दोनों गाड़ियां एक दूसरे से हार मानने का नाम ही नहीं ले रही थी, लेकिन काफी देर तक अपना जोर आजमाने के बाद आखिरकार जेसीबी ने इस ट्रक को हरा ही दिया। तो दोस्तों आपको ये एक्सपेरिमेंट कैसा लगा और क्या आपने कभी जेसीबी की सवारी की है? कमेंट करके जरूर बताइएगा।